ये पक्षी पानी में ऐसे तैरता है जैसे कि हवा में उड़ रहा हो। दरअसल इसका नाम पफिन बर्ड है, जो कि उत्तरी अटलांटिक महासागर में पाए जाते हैं। यह पक्षी छोटी मछलियों का शिकार करने के लिए पानी में 200 फीट गहराई तक जाते हैं। इसके अलावा ये पक्षी 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ते हैं और तटीय चट्टानों के बीच में घोंसला बनाकर रहते हैं। पफिन्स को उनकी रंगीन त्रिकोणीय चोंच के कारण समुद्री तोता भी कहा जाता है। और अगर आपको ऐसी नॉलेज में इंटरेस्ट है तो हमें फॉलो करें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्रभु श्री राम का नाम लेके हमारे चैनल को सब्सक्राइब फॉलो कर देना। आपके सारे सपने सच हो जाएगा। जय श्री राम।